अरे यार, ये वॉशिंग मशीन को अभी खराब होना था। हेलो। हाँ मैम। हाँ भैया, भारत ऑफ ऐप में आपका ऐड देखा था। वॉशिंग मशीन बनाते हैं क्या? हाँ मैम, बनाते हैं ना मैम। चार्जेस कितने लगेंगे? हाँ, 200 रुपये सर्विसिंग चार्ज है। उसके बाद अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा सामान लगता है तो उसका चार्जेस अलग से लगेगा। ठीक है ना भैया, भेज दीजिएगा। ठीक है मैम, भेज देता हूँ मैं। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड कीजिए भारत ऑफ ऐप और पाइए बेस्ट ऑफर आपके आसपास दुकानों के।